राजधानी दिल्ली के दरियागंज इलाके में यमुना किनारे युवक का शव मिलने से हड़कंप मच गया। सूचना के बाद मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर कार्रवाई शुरू कर दिया है। शव की पहचान ऋषभ के रूप में हुई। 29 वर्षीय ऋषभ 22 दिसंबर से लापता था। जानकारी के मुताबिक ऋषभ मानसिक रूप से बीमार था और पूर्वी दिल्ली के बिहारी कॉलोनी में परिवार के साथ रहता था। 22 दिसंबर को ऋषभ ने किसी अनजान नंबर से घरवाले को कॉल कर बताया कि वो बहुत दूर जा रहा है और अब वो वापस नहीं आएगा। इस जानकारी के बाद परिजनों ने ऋषभ की गुमशुदगी की शिकायत पुलिस में दर्ज कराई, लेकिन उसका खादर इलाके गश्त कर रहे नजर शव पर पड़ी। शव की हालत ठीक नहीं था। कई हिस्से को जानवरों ने नोच खाया था, जिसके बाद मामले की सूचना पुलिस को दी गई। मौके पर पहुंची पुलिस ने जब जांच शुरू किया तो गले में लटके माला से ऋषभ की पहचान हुई। फिलहाल दरियागंज थाना पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है और आगे की कार्रवाई शुरू कर दी है। दिल्ली से यासीन खान की रिपोर्ट।